برزے ناظرین، پروگرام حفظان صحت کے ساتھ میں آپ کا میزبان ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت ہوں۔ ناظرین، آپ تو جانتے ہی ہیں کہ ہمارا یہ پروگرام پوری طریقے سے طب یونانی پر اور طب یونانی کے نظریات اور اصولوں کے اوپر جو ہے وہ منحصر ہے، اور ہم زیادہ تر کوشش کرتے ہیں کہ انہی موضوعات کو زیر بحث لایا جائے کہ جن کے تعلق سے لوگ عوام ناواقف ہیں۔ آج کا ہمارا موضوع شروع کرنے کے پہلے، موضوع پر گفتگو کرنے سے پہلے، میں بتانا چاہوں گا کہ دنیا میں ہر طرف جو ہے، ہر جگہ ایک ہی بات کہی جاتی ہے، بار بار کہی جاتی ہے کہ بھائی فلاں صاحب کا مزاج تو ایسا ہے، فلاں صاحب کا مزاج تو ایسا ہے، اس کے مزاج میں تو یہ بات آتی نہیں ہے۔ تو یہ لفظ مزاج جو ہم لوگ بار بار استعمال کرتے ہیں، تو ہمارا موضوع جو ہے آج کا یہی ہے کہ مزاج آخر ہوتا کیا ہے۔ تو آج ہمارے لیے اس موضوع پر گفتگو کے لیے دنیا طب کی ایک مشہور و معروف شخصیت جو ہے وہ موجود ہیں، جناب ڈاکٹر عبد الجلیل صاحب، جن کا تعلق ناندیڑ سے ہے اور فی الحال جو طبیہ کالج، بامبے طبیہ کالج میں لیکچرار ہیں۔ ہم انہی سے اس کے اوپر گفتگو کریں گے۔ تو آپ کا استقبال ہے ڈاکٹر صاحب ہمارے پروگرام کے اندر ایک مرتبہ پھر۔ ہم کو بڑی خوشی ہے کہ آپ اس پروگرام میں تشریف لائے۔ جو ناظرین ہیں ان کو تھوڑا سا یہ بتا دیجئے کہ یہ مزاج کیا ہوتا ہے، اور آخر مزاج کو پرکھنے کی اور مزاج کو سمجھنے کی یونانی میں کیوں ضرورت پیش آئی؟ جی، طب یونانی کے اندر کچھ بنیادی اصول ضابط ہیں جی، جس کے اوپر طب یونانی کا دار و مدار ٹکا ہوا ہے جی۔ جس طریقے سے ہم دوسرے رولس ریگولیشن کو دیکھتے ہیں، اسی طریقے سے جب مزاج کی باری آتی ہے جی، میرے نقطۂ نظر سے جی، مزاج طب یونانی میں بیک بون کا کام کرتا ہے۔ ریڑھ کی ہڈی کا کام کرتی ہے، جو پیتھی ہے طبی یونانی، یونانی سسٹم آف میڈیسن کھڑی ہے، اس کی بیک بون ہے۔ کیوں کہ جب ہم آدمی کو یا آدمی کے جسم کی شروعات کریں گے، یا اس کے ایٹم کی شروعات کریں گے، یا اس کے مولیکول کی شروعات کریں گے، تب بھی مزاج کا ذکر آئے گا۔ اچھا، جب مولیکول کی بات کریں گے تب بھی مزاج کا ذکر آئے گا۔ جی جی، یہ مولیکول جو سیل بنائے گا، جب سیل کی بات کریں گے تب بھی مزاج کا ذکر آئے گا۔ یہ سیل ایک ٹیشو بنائے گا، یا نسیج بنائے گا، یا بافت بنائے گا، جس طریقے سے ٹیشو کو ہم نسیج کہتے ہیں جی، تو نسیج پھر کا بھی، نسیج کا بھی مزاج کا ذکر آئے گا۔ پھر عضو یہ بنے نسیج گا، عضو آرگن کا ذکر۔ اب جس مزاج کا آرگن رہے گا جی، جس مزاج کا آرگن رہے گا ویسے فنکشن کرے گا جی۔ جس طریقے سے آرگن آرگن کے بعد سسٹم، سسٹم کے بعد پوری باڈی بنتی ہے جی جی، اسی طریقے سے جو آرگن جیسا ڈیولپ ہوگا جی، جیسے ہماری بنیاد میں، جیسے ہمارے مبدے میں، جیسے ہماری بنیادی شخصیت میں، جس قسم کے عناصر، جس قسم کے جوہر، جس قسم کے استخص ملیں گے، اگر گرم ملے ہیں تو گرم مزاج رہے گا، سرد عناصر ملے ہیں تو سرد عناصر، سرد مزاج رہے گا جی۔ تو اس طریقے سے بنیادی چیز سے لے کر اگر ہم عالم کی بات کریں تو عالم کے بھی مزاج پہ ہم بات کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے ماحول کا مزاج، موسم کا مزاج، دوا کا مزاج، جو ہم سیزن میں دے رہے ہیں اس سیزن کا مزاج، جو ہم آرگن کی بیماری ہے، جس آرگن کا ہم ٹریٹمنٹ کر رہے ہیں جی، اس کا بھی ہم مزاج دیکھتے ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب، اس کی تعریف ہم مختصر الفاظ میں کیسے کریں گے؟ مزاج کسے کہیں گے؟ مختصر الفاظ میں اور ایک عام فہم میں جی، میں آپ کو اس کی ایک مزاج تعریف بتا دیتا ہوں مزاج کی جی۔ مزاج کی یہ تعریف ہے کہ متضاد عناصر کا آپس میں ملنا جی، آپس میں ملنے کے بعد ان عناصر میں، ان متضاد عناصر میں، متضاد عناصر، کیونکہ مزاج کے لیے متضاد عناصر کا ہونا ضروری ہے۔ دو چیزوں کا مطلب میل ہونے کے بعد ہی مزاج بنے ہو جی، تپوز ہو تبھی جی، سیم سیم والی چیزیں نہیں جی، ان باہم متضاد عناصر کا آپس میں فعل و انفعال ہونا جی، اور فعل و انفعال کے بعد ایک نئی کیفیت پیدا جو ہوگی وہ سارے عناصر کے متشابہ کیفیت ہوگی، اس کیفیت کو ہم مزاج کہتے ہیں۔ بعض اسکالرز نے اس کو دونوں عناصر کی غالبہ کیفیت بھی کہا ہے، لیکن غالبہ کیفیت، متشابہ کیفیت، نئی کیفیت، ساری کیفیتوں کو کہہ لو، لیکن مزاج کا نام اس کے اندر آئے گا ہی۔ تو جیسے جو عناصر کی بات کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب اپن، تو تھوڑا سا مختصر عناصر کیا ہیں، مطلب کتنی عناصر؟ یہ ہے یونانی کنسیپٹ کے اعتبار سے چار عناصر مانے جاتے ہیں جی، بیسک بنیادی جی، یہ آگ، ہوا، پانی، مٹی مٹی۔ اور جس طریقے سے میں یہاں پر کچھ ایک بات کہوں گا جی، بڑے پیارے انداز میں کسی شاعر نے کی ہے، زندگی کیا ہے،
जिंदगी क्या है इन्हीं अनासिर में जहूरे तरतीब, जिंदगी क्या है इन्हीं अनासिर में जहूरे तरतीब, मौत क्या है इन्हीं अज्जा का परेशान होना। पर सही बात है। एक और एक चीज बड़ी प्यारी समझ में आई मेरे कि मिट्टी पर खींची जी, मिट्टी पर खींची लकीरें तो ये तस्वीर बनी। अच्छा, मिट्टी पर खींची लकीरें तो ये तस्वीर बनी, तो ये तस्वीर बनी, आग हवा पानी को मिलाया तो ये तकदीर बनी। क्या बात है, सही है। अनासिर को बहुत अच्छे दो अशआर में आपने उसको बयान कर दिया है। जिंदगी का फलसफा है जी, जी, जी। अनासिर और मिजाज और मुखलात ये जो है ये जिंदगी का फलसफा है। अगर कोई भी स्कॉलर, यूनानी स्कॉलर स्पेशली, अगर ये तीन चीजों को समझ लेगा पूरी यूनानी उसने समझ ली। सही बात। तो ये चार अनासिर मिलकर एक मुरक्कब बनाते हैं जी, और जो एक कैफियत बनती है उसी का नाम मिजाज जो है, मिजाज है। जी। जैसे कि कुलिये से लेकर पूरे जिस्म के अंदर हर सेल के अंदर इन चारों अनासिर की मिकदार कमोबेश अपने एतबार से मौजूद है। बेशक सही है। कोई भी जिस्म का एक भी उंसुर, एक भी कलिया, एक भी सेल, एक भी टिश्यू इन चारों अनासिर के बगैर नहीं बचता, मुकम्मल हो ही नहीं सकता है। जैसे सिंपल मैं एक मिसाल आपको बताता हूँ, जैसे कि माशरे की बात चल रही है और इस्लाम माशरा और तहफ्फुज़ समाजी तिब की बात चल रही है, तो मैं एक समाज की ही बात बताता हूँ। जैसे एक कुम्हार है जी, एक मिट्टी का बर्तन बना रहा है, तो उसको मिट्टी का बर्तन बनाने के लिए कुछ खुश्क चीजों की जरूरत पड़ेगी। जैसे वो मिट्टी लेगा जो कि खुश्क रहेगी। अब ये खुश्क चीज जो है, जब तक इसके अंदर हम रुतुबत नहीं दाखिल करेंगे, जब तक हम इसके अंदर फ्लूइड दाखिल नहीं करेंगे, जब तक हम इसके अंदर पानी नहीं डालेंगे, ये लुगदी नहीं बनेगी। बराबर। और जब तक लुगदी नहीं बनेगी कोई स्ट्रक्चर नहीं बन पाएगा। ठीक है। अब लुगदी बन गई, कोई स्ट्रक्चर बन गई। अब जब तक हमने इसको एक नॉर्मल लेवल में हरारत नहीं दी जी, इसको हीट नहीं दिया, इसको भट्टी में पकाया नहीं, जब तक ये जो इसकी मखसूस शाह साख है ये अपनी जिस्म पर, अपनी हैयत पर, अपनी शक्ल पर, अपनी सूरत पर कायम नहीं रह सकती। बराबर। ठीक है। अब ये जो अब ये ऑर्गन तैयार हो रहा है, तो इसको मखसूस शक्ल सूरत देने के लिए जब हम इसके अंदर खला बनाएंगे, खला के अंदर क्या है, हवा होगी। तो इस तरीके से एक मिसाल के तौर पर एक हम छोटा सा कुजा बना रहे हैं, एक मिट्टी का प्याला बना रहे हैं, तो उसके लिए चार चीजों की जरूरत लग रही है। और पूरे जिस्म के लिए बगैर और पूरा जिस्म बगैर चार चीजों के बन जाए, ऐसा मुमकिन ही नहीं है। सही है। तो मिजाज का अनासिर से बहुत गहरा ताल्लुक है। तो आप एक मुख्तसर से अंदाज में मैंने आपको ये बताया हूँ कि मिजाज और अनासिर किस तरीके से आपस में मिलते हैं। अब ये चारों अनासिर आपस में बाहम फेल व इन्फियाल होंगे और इनकी मुतजाद कैफियत कुव्वते फायला मुनफैला पर असर करेगी, और जो पावरफुल कैफियत रहेगी वो मिजाज कहलाएगी। जैसे सिंपल हम एक गर्म पानी ले रहे हैं, ठंडा पानी ले रहे हैं और दोनों को मिला रहे हैं जी, जी। तो अब जब दोनों को मिलाने के बाद ना वो पानी ठंडा रहता है ना वो पानी गर्म हो जाता है, रहता है, तो ये जो तीसरी कैफियत पैदा होती है इसको हम लोग मिजाज कहते हैं। एक छोटी सी मिसाल के जरिए से मैंने इस टेम्परमेंट जैसे टॉपिक, कॉन्स्टिट्यूएंट जैसे टॉपिक, मिजाज जैसे टॉपिक को प्रूफ करने की कोशिश, बहुत आसान सी मिसालों के साथ आपने इस चीज को साबित किया है और इस चीज को प्रूफ किया है। मैं अगला आपसे मतलब जो है ये जानना चाहूँगा कि ये जो मिजाज के ताल्लुक से हमारी आज बातचीत हो रही है, तो ये मिजाज हर इंसान का अलग अलग होता है। जाहिर सी बात है कि हर इंसान के अंदर, हर इंसान जो है आग पानी मिट्टी हवा से मिलके बना है, हर इंसान में चारों अखलात मतलब जो है मौजूद हैं, खिलतदम भी है, बलगम भी है, सौदा भी है, सफरा भी है, हर इंसान के अंदर ये चारों ही अनासिर हैं, किसी में कम किसी में ज़्यादा, किसी में कम किसी में ज़्यादा, लेकिन उसके बावजूद भी हर इंसान का मिजाज जो है वो अलग अलग होता है, तो क्या वजह होती है उसकी? इसकी वजह तो ये होती है कि इंसान के अंदर कुछ कैफियतें गालिब होती हैं। जी जी। जो कैफियत गालिब होगी वो उसका मिजाज होगा, और जो कैफियत गालिब होगी वो अपना इंडिकेशन देगी, वो अपनी बनावट बताएगी, वो अपनी खासियत बताएगी, वो अपनी इनफरादियत बताएगी कि मैं इसके जिस्म में मौजूद, मिसाल के तौर वो क्लिनिकल फीचर्स के तौर पे हमको मिल सकता है। जैसे सफरावी मिजाज का आदमी है, फौरन गुस्सा आ जाएगा। जी जी। अब मैं एक आपको समाज की ही मिसाल बताता हूँ, हम मिजाज के तहत उसको बड़ी आसानी से साबित करते हैं। जैसे रास्ते से कोई लड़की जा रही है, जी जी, लड़की जा रही है, सपोज ए पर्सन की एक बहन है, वो लड़की उसको जा रही है और किसी महल्ले के गुंडे लोगों ने या फिर आवारा लोगों ने उसको छेड़ दिया है, तब ये ए पर्सन क्या करेगा?
ए पर्सन की कैटेगरी में बता रहा हूँ कि दमवी बलगमी सफरावी कैसी रहेगी, ए पर्सन के आदमी क्या करेगा, वो लोगों को जाके समझाएगा कि भाई यार मेरी बहन है, तुम लोग इसको क्यों छेड़ रहे हैं। तो ये भी एक हमने सोशल रिलेशन मेंटेन करा, ये हर आदमी नहीं कर सकता, नहीं कर सकता। इसका हमें स्टेमिना चाहिए। ये स्टेमिना इंडिकेशन इसके अंदर के जिस्म के एलिमेंट्स का कह दे रहा है कि इसके जिस्म में समझौते वाले एलिमेंट्स है, इसके एलिमेंट्स में सुलझा वाले एलिमेंट्स है, इसके जिस्म में तदब्बुर है, ख्याल है, सोच है, फिक्र है। अब दूसरा पर्सन बी पर्सन, बी पर्सन की बहन जा रही है, उसको अगर किसी ने रोक लिया, उसको अगर किसी ने शरारत से छेड़ लिया, वो उसके अंदर इतनी हिम्मत नहीं है कि वो समाज के लड़कों को जाके बोले, समाज के लड़कों को मारे, समाज के लड़कों को गालियां दे, इतनी हिम्मत नहीं है। वो घर में आके बहन को गाली देगा, तू क्यों गई थी वहां, तुझे नहीं जा। ये एक डर है, समाज से डर, माहौल से डर, लड़ाई से डर, अपने ऊपर जो नुकसान आने वाला है उसका डर। किस तरफ मंसूब करेंगे ये बलगमी मिजाज की तरफ मैं कंसीडर करूंगा इसको। जी जी, बलगमी और सौदावी ज्यादातर, ज्यादातर सौदावी लोग। अब एक आदमी सर्दो खुश्क सौदा का मिजाज, सर्दो खुश्क सौदा का मिजाज। अब एक पर्सन है, अब सी पर्सन की बात ले लीजिए, सी पर्सन उसकी बहन जा रही है, जैसे उसने देखा कि उसकी बहन को छेड़े, वो आओ देखा ना ताओ देखा, बस गया ऊपर, उसको खतल कर दिया। जी जी। तो ये है सफरावी मिजाज। सफरावी मिजाज वालों को गुस्सा बर्दाश्त नहीं होगा, इश्तियाल ज्यादा आता है। अब सौदावी मिजाज वाला पर्सन क्या करेगा, उसको दुनिया से कोई लेना देना नहीं, ना बहन को छेड़े मतलब, ना मेरी इज्जत जाए मतलब। तो ये सौदावी मिजाज वाला जो पर्सन रहेगा वो एकदम समाज से कटा रहेगा, अकेली जिंदगी गुजारेगा, मेलिंकोलिक रहेगा, डिप्रेस रहेगा, हमेशा साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर में मुब्तला रहेगा, अकेले रहना पसंद करेगा। तो ये अलग अलग क्लिनिकल फीचर्स, अलग अलग, यही इन्फियालाते नफसानिया के तहत आती है सारी चीजें। इन्फियालाते नफसानिया के तहत नहीं, इन्फियालाते नफसानिया हम इसके जरिए से पहचान सकते हैं। जैसे मिजाज को, जैसे इतनी बड़ी चीज है तो इसको हम डायग्नोस कर सकते हैं। जैसे आप बैठे हैं, आपका मिजाज जैसे डायग्नोस कर सकते हैं कि आप सफरावी की कैटेगरी में आएंगे, कि बलगमी की कैटेगरी में आएंगे, कि सौदावी की कैटेगरी में आएंगे। तो इसके कुछ पैरामीटर्स हैं। जी जी। मेरी जैसे रिसर्च टॉपिक थी, मेरा जो रिसर्च टॉपिक था कि एन एनालिटिकल स्टडी ऑफ इन्फियालते नफसानिया एंड मिजाज। जी जी। तो इन्फियालते नफसानिया को हम साइकिक रिएक्शन कह सकते हैं। जी जी। इन्हीं के साइकिक एक्शन, साइकिक रिएक्शन, सोचना, उठना, बैठना, गाना। जी जी, ठीक है। और इमोशंस अपने, जैसे हमारे सोशल रिलेशन कैसे है, हमारे पर्सनल रिलेशन कैसे है, ये साइकोलॉजी की चीज है। जी जी जी। इसके तहत फिर मेरा था टेम्परामेंट, इन्हीं के हमने ये किया कि टेम्परामेंट का और इन्फियालते नफसानिया दोनों का क्या ताल्लुक है, इसका हमने मुताला किया। जब तशखीस मिजाज हम करते हैं, जब हम मिजाज किसी का डायग्नोस करते हैं, तो उसके कुछ पैरामीटर्स हैं। उन पैरामीटर्स के तहत हमने एक चार्ट बनाया, जिसको हमने केस रिपोर्ट फॉर्म फॉर द डिटरमिनेशन ऑफ टेम्परामेंट नाम दिया। उस टेम्परामेंट को एक्चुअली मेरी थीसिस का टॉपिक जो था वो पूरा का पूरा एक मैंने मॉडर्न चीज को लेकर काम किया, और मैंने ये दुनिया वालों को बताने की कोशिश किया कि यूनानी के जो फंडामेंटल्स है, यूनानी के जो रूल्स रेगुलेशन है, उनको यूनानी के साथ साथ मॉडर्न पैरामीटर्स के तहत किस हद तक हम कोरिलेट कर सकते हैं। अच्छा अच्छा। ये मेरे जहन में एक थीम थी, और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उस लाइन में काम किया, मुझे कामयाबी मिली और मुझे रिजल्ट मिली। मैंने डिफरेंट कैटेगरीज के लोगों को चॉइस किया, उनकी मेंटल स्टेटस देखा, उनकी साइकोप्रोमोटर परफॉर्मेंस देखा, उनके इंटेलिजेंस आईक्यू टेस्ट देखा, और मैंने ये अंदाजा लगाया कि बलगमी मिजाज वाले का आईक्यू कितना है, सफरावी मिजाज वाले का आईक्यू कितना है, और दमवी मिजाज वाले का आईक्यू कितना है। इसी तरीके से मैंने दूसरे दो और भी पांच छह साइकोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशंस किया, मैंने उसके लिए केस रिपोर्ट फॉर्म बनाया। जैसे 10 पैरामीटर्स की बात चल रही थी, 10 पैरामीटर्स इस के तहत हम देख सकते हैं कि जैसे मलमस है, लहम है, शहम है, जैसे आदमी के बाल है, आदमी का टेक्सचर सेंसेशन है, आदमी की स्किन है, आदमी का उठना बैठना है, आदमी की सोच है, स्क्रीट ऑफ द बॉडी है, फुजलाते बदन है, और जिस्म की इन्फियालते नफसानिया है, जिस्म के बाल है, इनके जरिए से हम मिजाज को पहचान सकते हैं। जी, जी, तो ये ऐसे कुछ पैरामीटर है जिसकी मदद से हम मिजाज को पहचान सकते हैं। उसमें से एक पैरामीटर था इन्फियालते नफसानिया। जी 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 जी। साइकिक रिएक्शन, और मेरी थीसिस का टॉपिक या मेरा रिसर्च टॉपिक इन्फियालते नफसानिया ही था, और मैंने मिजाज को साइकिक रिएक्शन के तहत या साइकोलॉजी के तहत कोरिलेट किया, उसको देखा। पहले मैंने मिजाज डायग्नोस किया। जी। मैंने मिजाज डायग्नोस करने का तरीका मालूम किया। जी। मैंने
हर ग्रुप में 4 ग्रुप बनाया। 4 ग्रुप में मैंने अपने मिजाज डायग्नोस करने का, पहले पेशेंट्स के मिजाज डायग्नोस किया, उनके साइकोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन किया, साइकोलॉजिकल इन्वेस्टिगेशन करके उनकी एनालिसिस किया, एनालिसिस करके जो रिजल्ट मिला वो मैंने पेश किया। जैसे हमारे पास में एक कंसेप्ट है कि सफरावी मिजाज वाला इंटेलिजेंट होता है जी, मैंने ये मालूम करने की कोशिश किया कि इंटेलिजेंट क्यों होता है भाई, बलगमी मिजाज वाले ने ऐसा क्या कर दिया कि जो इंटेलिजेंट नहीं रहेगा। बराबर सही। तो ये सारी चीजें मैंने मालूम करने की कोशिश किया हमारे अकॉर्डिंग टू पैरामीटर कि कैफियत का ताल्लुक जिस्म के अंदर ऐसा है कि बलगमी रुतुबत जहाँ रहेगी वहां पर बुरुदत रहेगी, जहाँ बुरुदत रहेगी वहां पे मूवमेंट नहीं होंगे, जहाँ हरारत रहेगी वहां पे मूवमेंट होंगे। अब सफरावी मिजाज के पर्सन में पूरे जिस्म के अंदर हरारत है, सफरा ज्यादा है, मींस हीट ज्यादा है, सफरे का मिजाज हार याबिस है, तो उसका मिजाज गर्म है। तो गर्म होने की वजह से जब हमारे साइकोलॉजिकल रिएक्शंस होते हैं, जब इंपल्सेस ट्रांसफर होते हैं, तो उसके लिए भी एक रूट चाहिए, एक रास्ता चाहिए, एक पाथ चाहिए जो एकदम बिल्कुल क्लियर हो। अब हीट की वजह से क्या होता है, हम वक्त हमारे बॉडी में कुछ फुजलात बनते रहते हैं, ठीक है, और अगर उन फुजलात को हम बेहतरीन तरीके से उस जगह से नहीं निकाले या वो अपने मनाफिस से निकल कर बिल्कुल मुसील ना हो तो वो फुजलात वहीं पड़े रहेंगे। तो ये काम हीट करती है, हीट उन फुजलात को पिघला कर एब्जॉर्व करती है और उसका तनखिया करती है और जो रखनाओं में जो रुतूबत जमी रहती है उनको निकालने की कोशिश करती है। लिहाजा ये काम सब सफरा कर रहा है। तो जो हमारे जिस्म के अंदर रखनाएं हैं, जो आसाब का जाल है, जो हमारे उरूक का जाल है, वो बिल्कुल क्लियर हो गया। अब इंपल्सेस यहाँ से वहां ट्रांसफर हो रहा है, उसको कोई दिक्कत नहीं आ रही है, वो फौरन जाके ट्रांसफर कर रहा है। अब बनिस्बत बलगमी मिजाज, बलगमी मिजाज का सर्द बारिद रहता है, पहले बारिद है, तमाम ऑब्स्ट्रक्शन आते चले जाएंगे, हर जगह रखनाओं में प्रॉब्लम है, हर जगह गलीज मादा है, हर जगह कुछ ना कुछ तकलीफ है। तो इसकी वजह से जो ब्रेन से इंपल्सेस होंगे, जो हमारे लिम्बिक सिस्टम से इंपल्सेस होंगे, जो हमारे एमिग्डाला से जो इमोशंस होंगे, जैसे फेस रिएक्शन, सही, सपोज अगर मैं हंस रहा हूँ तो मेरे फेस के रिएक्शन चेंज हो रहे हैं, मैं गम में बैठा हूँ तो मेरे फेस के रिएक्शन चेंज हो रहे हैं, ये सबको लिम्बिक सिस्टम कंट्रोल कर रहा है। सिस्टम कंट्रोल कर रहे तो ये सब एमिग्डाला वगैरह ये सब इनको काम करने के लिए या इनको मूवमेंट करने के लिए या इनको इंपल्सेस भेजने के लिए एकदम रूट क्लियर चाहिए। सही है। तो इस तरीके से इस एथेंटिक इस पैरामीटर के तहत मैंने मिजाज का कंसेप्ट लेकर ये बताया कि सफरावी मिजाज का पर्सन अगर इमोशनल है, इंटेलिजेंट है, स्कॉलर है, जीनियस है और बहुत ज्यादा टॉकेटिव है, बहुत ज्यादा समझो हाइटेड है और बहुत ज्यादा उसका स्ट्रांग है, तो क्यों है? अब बलगमी मिजाज का पर्सन ले लो, बलगमी मिजाज के पर्सन में फुजलात जमे रहेंगे, फुजलात के साथ साथ गलीज मादे पर जमे रहेंगे, इन गलीज मादों का तनखिया नहीं होने पाएगा, ये नुज नहीं होंगे, मादा जो इसके अंदर रहेगा नुज नहीं होगा, पकेगा नहीं, फिर ये मुसील नहीं होगा, निकलेगा नहीं, और ये वहीं रहकर बीमारियों के लिए उफूनत उसमें फिर पैदा होगी, रुकेगी, बिल्कुल सही फरमाया आपने, उफूनत पैदा हो जाएगी और फिर वो बीमारियों का सबब बनेगा, वो बीमारियों उसी हिसाब से फिर मतलब जो है मिजाज के मुतालिक जो है फिर उनका अमराज का हम लोग जो है वो तकसीम करते हैं। बलगमी मिजाज का पर्सन रहेगा वो ज्यादा बीमारियों में मुब्तला रहेगा, क्यों? तो उसको एनवायरमेंट वैसे मिल रहा है, माहौल वैसे मिल रहा है कि जल्दी ताफुन हो जाए। अब सफरावी पर्सन के जिस्म में अगर कोई तादिया घुस जाता है, कोई जरासीम घुस जाता है, कोई इन्फेक्शन हो जाता है, तो वो हीट की वजह से जरासीम को एनवायरमेंट नहीं मिलेगा, फेवरेबल माहौल नहीं मिलेगा, और वो जो कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म है या जो बैक्टीरिया वो फैल जाएगा। तो अच्छा डॉक्टर साहब, एक चीज मेरी को मुझको समझना है वो ये कि जैसे मिजाजी मोतदिल जी और मिजाजी गैर मोतदिल जी, ये दो इस्तेलाहात पढ़ने में आती हैं हमारे को अक्सर तिब्बी कुतुब के अंदर और बोलने में भी आती हैं अक्सर जब हम बातें करते हैं। तो मोतदिल मिजाज जो है वो किस तरीके से, मतलब आप उसको कैसे डिफाइन कर सकते हैं हम लोग? मोतदिल मिजाज ये मिजाज की तकसीम में चीज आती है जी, ठीक है। मोतदिल मिजाज मुख्तसरन थोड़ा इसको बता दीजिए। बिल्कुल मुख्तसर आपको बताऊंगा। मोतदिल मिजाज के अंदर दो कैटेगरीज है, मिजाज मोतदिल तिब्बी, मिजाज मोतदिल हकीकी। हकीकी के अंदर अतिबा इकराम ये कहते हैं कि किसी मुरक्कब में इन चारों अनासिर की कैफियत बराबर बराबर मकदार में मौजूद है, लेकिन ऐसा जिसमें इंसान में मौजूद नहीं है। बराबर। क्यों? तो कोई भी ऑर्गन के अंदर 25% हीट 25% बराबर बराबर मकदार में नहीं है। अब
फिर बराबर किस एतबार से, बराबर इस एतबार से अदल फिल किस्मा का लफ्ज अतिबा इकराम यहाँ इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, मैं वही सुन रहा था। अदल फिल किस्मा का जो तादुल से बना है, यानी कि अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट जैसी चीजें मौजूद होनी चाहिए, जैसी जरूरत है वैसे रिक्वायरमेंट वैसी चीजें वहाँ हुआ। जैसे वहाँ पे अगर ब्रेन के लिए जैसे फेवरेबल माहौल के लिए जितने एलिमेंट्स की जरूरत है उतने एलिमेंट्स वहाँ पे मौजूद है। इसको कहते हैं मोतदिल हक तिब्बी, और इसी में इसी से रिलेटेड तिब्बे यूनानी के अंदर बहस होती है। चलिए माशाल्लाह। गैर मोतदिल तो फिर बस ये है कि कोई मिकदार बढ़ जाए, कोई मिकदार कम हो जाए, कोई सादा हो जाए, कोई फ्लूइड हो जाए, कोई एक कैफियत बढ़ जाए, कोई दो कैफियत बढ़ जाए, बस इस तरीके से। तो बहुत अच्छी मालूमात आपने मिजाज के ताल्लुक से बता दी है। मेरा ऐसा ख्याल है कि नाज़रीन जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं इंशाल्लाह और रहमान अपने आप को ऑब्ज़र्व कर रहे होंगे कि भाई हकीम साहब के नज़रियात और उसूल के मुताबिक और बताई हुई डेफिनेशंस के मुताबिक हम किस कैटेगरी में आते हैं और हमारा अपना मिजाज क्या है। मुझे तो उम्मीद है कि उन लोगों ने सब ने अपने अपने मिजाज की यह तशखीस खुद ही कर ली होगी। तो जाहिर सी बात है नाज़रीन, अब हम अपने प्रोग्राम को यहीं पर ख़त्म करते हैं और इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर हकीम साहब से मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए अपने मेज़बान डॉक्टर ज़ुबैर रिज़वी को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।